सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पे। तो आज की इस वीडियो में जो हमारा टॉपिक है, यहाँ पे देखिए क्राइज ऑफ बर्ड्स एंड एनिमल्स, मतलब कि जैसे ही बर्ड्स और पशु और पक्षी कैसे रोते हैं उसके बारे में आज हम जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में भी आए। ओके, देखिए फर्स्ट हमारा क्या है, हम यहाँ पे लिखते हैं जैसे कि एन एस मीन्स क्या होता है, गधा। ब्रेज, एन एस ब्रेज, इसका इसका हिंदी क्या होगा? एन एस ब्रेज का हिंदी होगा गधा रेंगता है। ओके, ए बी हम्स, HUMS मीन्स क्या होता है? मधुमक्खी भिनभिनाती है, मतलब उसके साउंड कैसा रहता है वही बता रहा है, ठीक ना। मधुमक्खी भिनभिनाती है। थर्ड हमारा है ए कैमेल, कैमेल ग्रंट्स, GRUNTS। कैमेल ग्रंट्स मतलब क्या होता है? ऊँट फुरफुराता है, ऊँट फुरफुराता है। थोड़ा अजीब वर्ड्स है बट यही होगा इसका, ऊँट फुरफुराता है। ए कैट म्यूज लिख लो यहाँ पे, कैट म्यूज, इसका मतलब होता है बिल्ली, बिल्ली म्याऊ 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 करती है। ओके, बिल्ली म्याऊ म्याऊ करती है। अब क्या, ए काऊ, ए काऊ मूज, मूज। ओके, इसका क्या होगा? गाय रंभाती है, रंभाती है। ए डॉग बार्क्स, मतलब कुत्ता भौंकता है, भौंकता है। ए डॉग क्वैक्स, QUACKX, मतलब क्या? ए डॉग क्वैक्स, डॉग क्वैक्स मतलब बत्तख काँ करती हैं, बत्तख काँ करती है। ए फ्लाई बजेज, ठीक है ना। तो फ्लाई बजेज मीन्स मक्खी भिनभिनाती है। फ्लाई मीन्स मक्खी होता है, मक्खी भिनभिनाती है। ए रैट, RAT रैट स्विक्स, मतलब होता है रैट फिक्स, मतलब चूहा चूहा चू चू करता है। ए हैन क्लक्स, मतलब मुर्गी का करती है, मुर्गी क करती है। ओके, इतना तो हो गया। अब देखो, अब हम लिखते हैं क्या, जैसे कि एलिफेंट का हो गया। एलिफेंट क्या क्या होता है? एन एलिफेंट ट्रम्पेट्स, ट्रम्पेट्स, इसका क्या होगा बताओ आप? हाथी चिंघाड़ता है, हाथी चिंघाड़ता है। ओके, इतना तो हो गया। एक हम लिखेंगे एन आवर हुड्स, इसका मतलब होता है उल्लू घुघुआता है, उल्लू घुघु आता है। एंड एक लास्ट हम लिखेंगे ए स्नेक
ही सेज, मतलब सांप फुफारता है, फुफकारता है, सांप फुफकारता है। ओके, सो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि आपको हर रोज़ एक ऐसा ही टॉपिक मिलते रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।